हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। तो आज इस वीडियो में मैं अपना एसएससी सीएचएसएल 2021 के टैटू का रिजल्ट शेयर कर रहा हूं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, जो एसएससी सीएचएसएल 2021 का टैटू का जो एग्ज़ाम था वो 18 सितंबर को एसएससी द्वारा कंडक्ट कराया गया था। ठीक है। और मेरा जो सेंटर था वो पटना में था। और लगभग तीन महीने बाद एसएससी ने रिजल्ट जारी किया है। ठीक है। तो सबसे पहले एक नज़र कट ऑफ पे डाल लेते हैं। तो जो लिस्ट 1 है, जिसमें आपको जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट, पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं। तो जो टोटल कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं वो 35,023 कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं। ठीक है। और लगभग मैं आपको वैकेंसीज बता दूं, वैकेंसी जो हैं वो लगभग 6,000 के आसपास है, 6,000 प्लस है। ठीक है। तो वैकेंसी ज़्यादा है इस बार से, इसलिए इस बार कट ऑफ भी कम गया है पिछले बार के कंपैरिजन में। और देख लेते हैं मेन कैटेगरी कट ऑफ। यूआर का देख ले तो 199 है, जबकि पिछली बार 210 गया था। ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ पिछली बार की तरह है 182। ओबीसी का 191 है, पिछली बार से 7-8 नंबर कम गया है। लिस्ट 2 की बात कर ले तो लिस्ट 2 में आप देख सकते हैं, जो कि डाटा एंट्री ऑपरेटर पोस्ट के लिए है। इसमें 4,374 कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं। यूआर का कट ऑफ 222 है, जो कि काफ़ी हाई है। ईडब्ल्यूएस का 221 और ओबीसी का 219। जो ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ है वो ओबीसी से भी ज़्यादा चला गया है। और आगे जो लिस्ट 3 में है, आप देख सकते हैं, इसमें टोटल 1511 कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं। और इसमें यूआर का कट ऑफ और ईडब्ल्यू का कट ऑफ लगभग बराबर है, पूरा बराबर है। और ओबीसी का जो कट ऑफ है वो 4 नंबर कम है, 226.44 है। ठीक है। तो मैं आपको अपना पहले टायर 1 का स्कोर कार्ड दिखा देता हूँ कि मैंने आउट ऑफ 200 कितना स्कोर किया था। ठीक है। तो आप देख सकते हैं, ये सीएचएसएल का ऑफिशियल स्कोर कार्ड है, एसएससी द्वारा जारी किया गया था। तो आप देख सकते हैं, मेरा जो रॉ मार्क्स था आउट ऑफ 200 वो था 134.5। और आफ्टर नॉर्मलाइजेशन लगभग 10 नंबर का इंक्रीमेंट देखने को मिला था, 144.69। ठीक है। और आप मेरा नाम देख सकते हैं, आदेश कुमार गुप्ता, और कैटेगरी कोड है मेरा 6। ठीक है। तो मैं आपको पीडीएफ में दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं, ये अभी कुछ देर पहले सीएचएसएल का जो रिजल्ट आया था उसमें मैंने अपना नाम सर्च किया था। ठीक है। मेरा नाम आदेश कुमार गुप्ता है, और जो मैंने आप लोगों ने कैटेगरी कोड देखा था 6, और ये मेरा रोल नंबर है। ठीक है। तो जो मेरा आपने देखा, मेरा जो मार्क्स था वो लगभग 145 के आसपास था। ठीक है। और जो ओबीसी का कट ऑफ है वो 191 है। ठीक है। तो लगभग जो मेरे मिनिमम मार्क्स टैटू में बने हैं वो बने हुए हैं 46 नंबर के आसपास। ठीक है। और मेरिट तो इससे काफ़ी हाई जाएगी। अगर मेरे मार्क्स अगर 210 के आसपास रहते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि फाइनल सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि इस बार सीट ज़्यादा है और बहुत सारे कैंडिडेट सीजीएल और सीएचएसएल पे ज्वाइन करेंगे जिनका मेरिट आ चुका है। तो जिन भाई का भी रिजल्ट आया हुआ है टायर 2 में, अपना नाम ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ठीक है। और जो इसका मार्क्स है वो एसएससी के ऑफिशियल साइट पे 23 तारीख को जारी कर दिया जाएगा। ठीक है। और जो इसका टाइपिंग टेस्ट है वो 6 जनवरी को है। तो ये रहा सीएचएसएल टायर 2 के रिगार्डिंग जानकारी। वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच।